नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है आपका हमारे चैनल कार पॉइंट हिंदी के एक नए वीडियो में। हूं आपका दोस्त गिरीश। दोस्तों, सबसे पहले मैं आपको बता दूं, आवाज़ काफ़ी स्लो आ रही होगी आपको। मैं धीरे ही बोल रहा हूं क्योंकि मेरी तबीयत ठीक नहीं है और गले में भी काफ़ी प्रॉब्लम है, तो आवाज़ अगर कम आ रही होगी तो उसके लिए माफ़ी चाहता हूँ। अब बात करते हैं दोस्तों वीडियो के टॉपिक की। तो दोस्तों, आपने फील किया होगा जब हमारी कार नई होती है तो जब हम ख़राब रास्ते में अपनी गाड़ी को चलाते हैं तो कोई रैटलिंग साउंड हमारी कार से नहीं आ रहा होता। लेकिन जैसे जैसे हमारी कार पुरानी होती जाती है, जैसे जैसे चलती जाती है, तो फिर जो है रैटलिंग साउंड आने लग जाता है, यानी बॉडी के अलग अलग जगह से साउंड आता है। जैसे हम ख़राब रास्तों पर अपनी गाड़ी को चलाते हैं, कुछ कंडीशन में कभी डोर पैनल से, कभी डैशबोर्ड से, या कभी पीछे की साइड से आवाज़ आती है। तो इसके पीछे कई सारे रीज़न हैं। जैसा कि मैंने बताया, कुछ पार्ट लूज हो जाता है। जैसे डोर पैनल का मैंने एक बार आपको वीडियो बना के बताया था कि उसका कोई पार्ट अगर टच हो रहा होगा बॉडी से तो वो आवाज़ करने लग जाता है, या कोई पार्ट लूज हो जाता है तब वो आवाज़ करने लग जाता है। और डैशबोर्ड में भी ऐसा ही होता है, क्योंकि समय के साथ साथ जो पार्ट होते हैं वो लूज हो जाते हैं या हो सकते हैं। तो उस कंडीशन में तो हम उसको ठीक कर लेते हैं। लेकिन जिन गाड़ियों की बिल्ड क्वालिटी मतलब बॉडी शीट क्वालिटी इतनी अच्छी नहीं है, जैसे कि मारुति की गाड़ियाँ, तो उनमें रैटलिंग साउंड बहुत जल्दी आने लग जाता है बॉडी से। और जैसे 4-5 साल हो जाते हैं, जैसे मेरी गाड़ी को ही 5 साल हो चुके हैं, तो पहले जितनी स्मूथ ख़राब रास्तों पे मेरी गाड़ी चलती थी उतनी नहीं चलती, क्योंकि पीछे से थोड़ा सा साउंड आता है। तो उसके पीछे का जो रीज़न है दोस्तों, वो मैं आपको बताने वाला हूँ। अगर आपके साथ भी ऐसी प्रॉब्लम है, आप परेशान हैं रैटलिंग साउंड से, तो आज मैं आपको बताऊंगा क्या रीज़न हो सकता है। मान लीजिए दोस्तों, आपकी गाड़ी 5 से 6 साल पुरानी है या उससे भी ज़्यादा पुरानी है, और आपकी गाड़ी में स्टॉक टायर लगे हुए हैं, यानी कंपनी से आए हुए ही टायर लगे हुए हैं गाड़ी में अभी तक। और आपकी गाड़ी मान लीजिए 40,000 किलोमीटर चल गई है या 50,000 किलोमीटर चल गई है, तो फिर आपको ये चीज़ परेशान कर रही हो, जैसे रैटलिंग साउंड परेशान कर रहा है, ख़राब रास्तों पर आप अपनी गाड़ी को ले जाते हैं तो बॉडी से कहीं ना कहीं से आवाज़ आती है। तो रिसेंटली मेरी गाड़ी में भी दोस्तों ऐसा इशू मैंने फेस किया कि पीछे की तरफ से मेरी गाड़ी में भी आवाज़ आ रही है। मैंने सोचा कि पार्सल सेल की आवाज़ आ रही है, लेकिन वो आवाज़ उस चीज़ की नहीं है। तो फाइनली जो मैंने कंक्लूजन निकाला और मैंने सोचा, सब चीज़ को देखा, तो उसका रीज़न मुझे पता चला है कि जो टायर है हमारी गाड़ी के, वो सबसे बड़ा मेन रीज़न है। क्योंकि समय के साथ साथ जो टायर होते हैं वो सूख जाते हैं, और उनका जो स्पंज होता है वो जो है कम हो जाता है। और मैंने आपको पिछले वीडियो में भी आपको बताया, अगर टायर में हवा ज़्यादा होती है तो सस्पेंशन जल्दी ख़राब हो जाते हैं। इसी तरह से टायर जितने ज़्यादा पुराने हो जाए, भले ही आपके टायर घिसे ना हो, जैसे कि मेरी गाड़ी के जो टायर हैं वो अभी घिसे नहीं हैं, लेकिन वो सूखने के कारण उतना स्पंज नहीं दे पाते ख़राब रास्तों पे। तो जो शॉक एब्जॉर्बर है हमारी गाड़ी के, उन पे पूरा लोड आता है और काफ़ी ज़्यादा जो है फिर वो आवाज़ करते हैं। तो साथ में जो है शॉक एब्जॉर्बर भी ख़राब होते हैं, और जो बॉडी है उसमें से भी रैटलिंग साउंड आना स्टार्ट हो जाता है। तो अगर आपकी गाड़ी में पुराने टायर लगे हुए हैं, कहने का मतलब ये है आपकी गाड़ी भले ही कम चली है, 6, 7, 8 या 10 साल पुरानी है आपकी गाड़ी, और टायर वही लगे हुए हैं अभी तक, तो उसको आपको रिप्लेस कराना चाहिए। या एक ट्रिक और है, मान लीजिए ऑल्टो केटियन कार है आपके पास, और उसमें जो टायर का प्रेशर आपको रखना होता है 35 PSI रखना होता है। तो जैसे जैसे आपकी गाड़ी के टायर थोड़े पुराने हो जाते हैं तो एयर प्रेशर थोड़ा कम कर दीजिए। उससे क्या होगा, आपके टायर को स्पंज मिलेगा थोड़ा सा। तो हवा जो है आपको थोड़ी सी कम रखनी है, लेकिन उससे आपकी गाड़ी का थोड़ा सा माइलेज भी बिगड़ सकता है। अगर आप ख़राब रास्तों पे अपनी गाड़ी को चलाएं तब ये चीज़ आप कर सकते हैं। तो ये जानकारी थी दोस्तों कि रैटलिंग का इशू केवल जो है बॉडी से नहीं है, बॉडी के अलावा जो हमारी गाड़ी का जो टायर हैं वो भी काफ़ी मायने रखते हैं। अगर आपकी गाड़ी में लो प्रोफाइल टायर लगे हुए हैं तो ये चीज़ आपने और ज़्यादा फील की होगी। तो इसीलिए दोस्तों जो है हमारी गाड़ी की जो बॉडी है उससे आवाज़ आती है, और आप समझ नहीं पाते कि आवाज़ क्यों आ रही है। उम्मीद है आपको ये जानकारी पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। धन्यवाद।